दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। तो गाइस आज के दिन हम लोग खेलने जा रहे हैं हैप्पी फील्ड क्लास। हम गाइस सॉरी बट मैंने गेम खेली है। हम तो गाइस अब हमें पता इस पानी को किसी भी तरह इस क्लास में डालना है। अपने को अपना मिशन ये है। ठीक है जा रहा। ओ भाई लेट्स गो लेवल अप क्रोस्ट। ओ भाई इधर जाने। ओ भाई ओ भाई ओ भाई ओ भाई ओए इधर जाओ आ जाओ सारे इधर आ जाओ। ओ भाई मर गया। लेट्स गो इजी यार। कल मैं वीडियो बना रखता हूँ। क्या नाम लेते हैं वो ना गलती से पता लगा कि भाई मैंने तो हम गलती से अब सारा पानी पता है उड़ के आएगा सीधा इधर हो। क्या लगता है दोस्तों जाएगा। ओ हो गया वो का भाई ये कैसे ये तो इम्पॉसिबल हो गया। अरे वैसे अरे भाई क्या है ओ भाई साहब यहाँ से जब पानी गिरेगा मतलब मुझे किसी भी तरह से मुझे पानी का मुझे जरूरत है। Oh. यार ये बस यार भाई ये कैसे ओ ये तो बहुत इजी है। रात हो रही है मम्मा ने मुझे मार दिया भाई चलो भाई ओ भाई सॉरी इस यहाँ पर
पता बोलो वरना मम्मा मेरे बगल में बैठी है, बगल में सो रही है। तो अपने को सबसे पहले करना पड़ेगा जब इसको ऐसे करें, इसको ये जितना भी पानी है वही सारा इधर आके यार बत्ती इससे कहते हैं दिमाग, क्योंकि मेरे में नहीं है तो वैसे तो मेरा ना दिमाग तो मेरा दिमाग कि हम बनाएंगे 10 मिनट की वीडियो। पापी को आ जाओ आइए आइए, गर्म गर्म पानी पी के जाइए। हो गया लेवल। पहले इसको हम पकड़ेंगे, इसको हम इधर करेंगे, इसको हम इधर करेंगे, इसको हम इधर वेट अरे दोबारा क्या ये क्या सीन हो रहा है यार। चलो गाइस, शेर ले बैठे हैं बताओ। इजी, इसको मैं जैसे इसको मैं जरा हट। लो भाई इजी, एक पानी का कतरा भाई थोड़े से रह गए यार। दोबारा करो। हाँ शिट, ये मैं क्या कर रहा हूँ यार। ले बच्चा अब करके बिग ब्रेन जो मेरी में नहीं है। चुप कर जा, तेरी मेहरबानी। तुझे पता मैंने सुबह उठ के नमाज पढ़नी होती है। बस हाँ 2 मिनट की वीडियो रहेगी। 9:30 हो गए ना। मैं तो पूरी रात जागता हूँ, मेरी तबीयत खराब है। जागी रहा पुत्र, मैं नहीं ना जाग सकती। मैं सुबह उठ के नमाज पढ़नी है। तेरी मेहरबानी। अच्छा ओके माँ गुस्सा आ चुका है गाइस। मम्मा ने कहा बेटे सो जा प्यार से, वरना फिर मैं अपनी पे आ जाऊंगी। चलो भाई, दवाई खाती हूँ तो पर हट इधर घबराहट होती है मैंने। चलो हो जा। सबसे पहले इधर फिर इधर फिर इधर। ये मैंने गलती कर दी। ओह हो गया ब्रो, हाउ इज दिस पॉसिबल। इधर हो जा भाई, तू इधर चल भाई, इतना आसान। ये क्या? अबे भाई ये तो बहुत ही इजी है। हेलो गाइस,
तो मुझे कुछ करना ही पड़ेगा। क्या मसला है ठंडी को यार। काकी 8:30 ने के 9:30 ने? 9:30 ने। 9:30 ना मेरा बस 2 मिनट है यार। ओह 1 मिनट ज़्यादा हो गया। तो कैसे जिला वाला कंप्यूटर के आपको कल आएंगे, ठीक है। इतने दिनों के बाद वीडियो बनाइए तो भाई सपोर्ट दिखा दो थोड़ा सा, और सब्सक्राइब कर दो मुझे, और लाइक कर दो मुझे, और शेयर कर दो मेरे चैनल, कमेंट कर दो, बताना कैसी लगी वीडियो। ओके गुड बाय गाइस।